Assalamu alaikum. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Today we are going to solve another paper of O-levels accounts. In the last video we solved paper 1 of accounts. Now paper 2 of accounts for the year October-November 2020. Let me show you the paper. See, this is the paper 7707, paper 22, it means paper 2 for our Pakistan variant. Now move to question 1. Now in this question, this is about it's a mixed question of about regarding accounting cycle. Actually this is from accounting cycle. Now, Dave owns a business selling furniture. The following transaction took place during August 2020. Okay, details. On first transaction, August 9, sold goods on Petra, $675. Transaction 2, date 14th August, Petra returned damaged goods to Dave, $120. Third, transaction, August 23, bank cash sales, $412. And transaction 4, 29 August, Petra settled the outstanding balance at 1st August by credit transfer after taking a cash discount of 5%. On 1st August 2020, the balance on credit customer Petra sale ledger account was 940,000. Acha, ab, theek hai, ye hume samajh aa gaya. Acha, ab required ye hume. Complete the table, name each business document and book of prime entry for the following transactions in Dave's accounting record. Okay, so we are, whenever you solve a question of accounting, one thing, very important, very, very important, you have to remember that you are, while attempting any question, any paper of accounts, any question of account, you have to assume yourself accountant, not the owner of the business. Now, I'm as an accountant of Dave attempting this question. Now, business document which we are going to use in this question, transaction 2. Now, if Petra is returning goods, it means the business document here, business document is for Dave, it's credit note. Okay, it's credit note and book of prime entry, no doubt, sales return, sales return day book or sales return journal, whatever you want to write, it's up to you. Done. Acha, okay. Now, if on the third transaction, bank cash sale, when you are depositing cash, what you have to do, you have to make a pay slip. Pay in slip. And yes, obviously, this transaction is going to be recorded in no other than cash book. Okay, now transaction 4, because she has deposited the money directly in our account, so we would come to know through, not obviously, bank statement, and this is going to be recorded in cash flow. Done. Now you have obtained 6 marks. Just writing this thing, you have obtained 6 marks. Now move to the next part. In the books of Dave, this is Petra's account. Okay. So what we have to do here, you will write
August 1st. Balance brought down BD. That was supposed to be 940. $940. Okay. This is the first transaction. Achha, on August 9, we have sold goods to Petra. Double entry kya hogi? Petra debit, sales credit. So Petra ko hum dobara debit kar dete hain. August 9. ठीक है, यहां पर हमने लिख दिया 9. ओके, यहां पर हमने लिख दिया, रीजन आएगा यहां पर सेल्स. ओके, और यहां पर हमने ट्रांजैक्शन का अमाउंट लिख दिया विच इज $675. ठीक, यहां आ जाएगा $675. ओके, नाउ मूव टू सेकंड ट्रांजैक्शन, आई मीन सेकंड ट्रांजैक्शन एंड ऑगस्ट 14. Petra रिटर्न डैमेज गुड्स. When she is returning goods, sales return is debit. Petra is going to be credited by 120, August 14. Now, what we are going to write over here? AUG 14. Done? Okay. Now, here we are going to write sales returns. And Petra is going to be credited with amount $120. Done. Okay. What next? Okay. Bank cash sales 412. This transaction has nothing to do with Petra. Done. हमें Petra से कोई लेना देना नहीं है इस transaction. तो Petra के account में कुछ नहीं है. हाँ, Petra ने August 1st का amount है. तो वो amount हमारा बनता है 940 की पेमेंट की है, बट शी हैज अवेल्ड 5% कैश डिस्काउंट. शी हैज अवेल्ड 5% कैश डिस्काउंट. इट मींस शी इज नॉट गोइंग टू पे द टोटल अमाउंट ऑफ 940, बट 95% ऑफ दैट अमाउंट. सो 940, इफ शी इज अवेलिंग 5% डिस्काउंट, इट मींस शी इज पेइंग 95% ऑफ 940. 5% डिस्काउंट लिया, 95% जो है वो पेमेंट कर रही है. और द डेट ऑफ पेमेंट इज 29 अगस्त. ठीक है, सो व्हाट वी आर गोइंग टू डू, वी आर गोइंग टू राइट हियर ओनली 29 एंड शी हैज गिवन अस थ्रू बैंक. सो बैंक इज द एंड द अमाउंट शी इज गिवन टू अस इज $893. Done. And because she's settling, it means again on the same date, 29, we are going to record discount as well. Discount allowed. Which is 5% of 940, $47. Done? Achha, nothing has been done now. So what we have to do on 31st August, we have to calculate balance CD. Balance, allow me. Balance CD would be how much? So how do we calculate? First, what we do, we are going to write totals here. 940 plus 675, 1615 total. And the total here must be 1615. So if we deduct all the credit items from 1615, we'll get the balance CD, which is 555.
Done. Now, अच्छा बच्चे क्या करते हैं मिस्टेक, इसको यही छोड़ देते हैं क्योंकि ये तो बैलेंस हो गया ना भाई, ये तो बैलेंस हो गया, ठीक है? तो वो क्या करते हैं अकाउंट को, नहीं नहीं प्लीज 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 ऐसे मत कीजिएगा, अगर आपने सीडी निकाला यहाँ पे फॉरन जो है बीडी जरूर लिखे, ठीक है? सितंबर, सॉरी सॉरी, सितंबर फर्स्ट ये आ जाएगा यहाँ पे, अगस्त के बाद सितंबर आता है, यहाँ पर आ जाएगा बैलेंस बीडी 555, ये लिखना नहीं भूलेगा क्योंकि इसके अंदर इसके नंबर होंगे, ठीक है? दिस इज योर रिस्पॉन्सिबिलिटी के आप ये 555 आपने लिखना है भाई, ओके? बैलेंस बीडी, बच्चे क्या करते हैं ये 1615 जब दोनों तरफ बैलेंस आ जाता ना तो इसको यहीं छोड़ देता, ऐसा मत कीजिएगा, ठीक है जनाब? ये कंप्लीट हो गया आपका क्वेश्चन नंबर 1, 12 नंबर का आपका एक क्वेश्चन था, आगे चलते आके नहीं सॉरी सी पार्ट है सी और डी है सॉरी ओके आइडेंटिफाई द सेक्शन डेज स्टेटमेंट ऑफ 31st अगस्त इन विच द बैलेंस ऑन पेट्रा अकाउंट वुड अपीयर। पेट्रा का अकाउंट जो है वो कस्टमर अकाउंट है, इसका मतलब है कि ये जाएगा करंट एसेट्स, बस ये आंसर हो गया, ठीक है? बात क्लियर हो गई, क्योंकि उसे करंट करंट एसेट में जाएगा और क्या लिखा जाएगा भाई। अच्छा उसके बाद क्या है, देव अलाउज हिज क्रेडिट कस्टमर अ कैश डिस्काउंट ऑफ 5% फॉर प्रॉम्प्ट पेमेंट, ही इज कंसीडरिंग रिड्यूसिंग दिस टू 2%, गिव वन एडवांटेज एंड वन डिसएडवांटेज टू देव। अच्छा अब हम क्या करेंगे, इसने बोला कि जी एक एडवांटेज लीजिए, अगर वो डिस्काउंट रिड्यूस करता है तो एडवांटेज क्या होगा, वो होगा कि आपका जो है बेसिकली इंक्रीज हो जाएगा कैश, इंक्रीज इन कैश इनफ्लो, आपका कैश इनफ्लो बढ़ जाएगा, ये एडवांटेज हो गया, ठीक है? अच्छा अब डिसएडवांटेज क्या हो जाएगा आपका, डिसएडवांटेज क्या हो जाएगा, डिसएडवांटेज आपका हो जाएगा, आपका सबसे पहला वो क्या होगा कि लॉस ऑफ कस्टमर, आपका कस्टमर छोड़ के जा सकता है भाई, छोड़ के जा सकता है आपका कस्टमर, ठीक है ना? अच्छा ये आपको जो है जो इसका जो है डिसएडवांटेज, ठीक। अच्छा ठीक है, इसके अलावा भी बहुत सारे हो सकते हैं एडवांटेज डिसएडवांटेज, आप इसमें लिख सकते हैं, कोई ऐसा मसला, दो नंबर का है, आपने एक एडवांटेज लिख दिया, एक डिसएडवांटेज लिख दिया, और थोड़ा डिटेल में वो जो है आप इसको मेंशन कर सकते हैं, ठीक है जनाब? अच्छा अब हम आते हैं, ओहो ई पार्ट भी है इसका, क्वेश्चन नंबर 1, एडवाइस देव वेदर और नॉट ही शुड फॉर्म अ लिमिटेड कंपनी, जस्टिफाई योर आंसर विद टू एडवांटेजेस एंड टू डिसएडवांटेजेस ऑफ फॉर्मिंग अ लिमिटेड कंपनी। अकाउंट्स का पेपर नहीं लग रहा है इस सवाल में, ये सवाल में इस वक्त जो है बीएस का पेपर लग रहा है कि बिजनेस स्टडीज का सवाल अटेम्प्ट कर रहे हैं भाई। चलो खैर अब चूंकि इन्होंने दे दिया, मुझे पसंद नहीं है कि ये लोग जो है, कभी भी मुझे अच्छा नहीं लगता कि ये जो है हमें जो है वो इस तरह के सवाल दे के जस्टिफाई होना चाहिए, बिजनेस में अच्छे लगते हैं ऐसे सवाल, लेकिन खैर अब चाहिए पेपर बनाया भाई, करना ही पड़ेगा है ना, दुनिया में हम आए तो जीना ही पड़ेगा। अच्छा तो हम क्या करते हैं यहाँ पर, पहले हम लिखते हैं एडवांटेजेस, ठीक है? और इन्होंने दो मांगे एडवांटेज, तो हम पहला जो है एडवांटेज लिखते हैं इसके अंदर। पहला एडवांटेज हमारा क्या हो सकता है, सबसे पहला जो एडवांटेज होता है किसी भी कंपनी का वो होता है लिमिटेड लायबिलिटी, ठीक, पहला एडवांटेज। अच्छा और दूसरा एडवांटेज क्या हो सकता है कि लिमिटेड लायबिलिटी का ये भी हो सकता है लार्जेस्ट लिमिटेड कंपनी के पास जो है लार्जर अमाउंट ऑफ फाइनेंस होता है, ये आप देख सकते हो लार्जर अमाउंट ऑफ फाइनेंस, ठीक है ना? तो ये आपके पास एडवांटेज आ गए। अच्छा अब आप आ जाए कि डिसएडवांटेज आपके पास क्या होते हैं, ठीक है अब आ जाते हैं डिसएडवांटेजेस।
ठीक है, पेनल्टी से एडवांटेज आपके पास क्या होगा, क्रशिंग लीगल फॉर्मेलिटीज। भाई पब्लिक लिमिटेड कंपनी बन गए ना, लीगल इतनी लीगल फॉर्मेलिटीज है, इतनी लीगल फॉर्मेलिटीज है कि जिसकी कोई हद नहीं, सही है। अच्छा ये सबसे पहले आपके पास हो गया कि रेगुलेशन जो हो गया, अच्छा उसके बाद क्रशिंग लीगल फॉर्मेलिटीज, और उसके बाद जो है इसके अंदर ये भी डाल सकते हैं कि फॉलोइंग, बल्कि लिखे स्ट्रिक्टली फॉलोइंग, स्ट्रिक्टली फॉलोइंग अकाउंटिंग, स्पेलिंग कुछ गलत हो, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स एंड रूल्स एंड प्रोसीजर्स। बहुत स्ट्रिक्टली आपको जो है अकाउंटिंग फॉलो करनी पड़ती है, ये आपके पास जो है सबसे बड़ा डिसएडवांटेज, मतलब एक बड़ा एक डिसएडवांटेज बन जाता है। सबसे पहला तो क्रशिंग लीगल फॉर्मेलिटीज। तो अब आप इसको जो है जस्टिफिकेशन क्या देंगे, इसका जस्टिफिकेशन आप क्या देंगे वो आप पे डिपेंड करता है, वो आप पे डिपेंड करता है, ठीक है ना, कि आप उसमें क्या लिखना चाहते हैं, आपको क्या लगता है कि भाई जो है इसमें अगर पब्लिक लिमिटेड कंपनी बनती है या नहीं बनती है तो डिसएडवांटेजेस के हिसाब से, एडवांटेज के हिसाब से आप इसको जस्टिफाई कर सकते हो। जस्टिफिकेशन इज अप टू यू कि आप इसके अंदर क्या लिखना चाहते हैं, ठीक है ना। अच्छा अगर मुझसे पर्सनली पूछेंगे तो मैं हमेशा मना करूंगा कि भाई लिमिटेड लाइबिलिटी कंपनी से बेहतर है कि आप जो छोटा, बहुत से लोग ये समझते हैं कि यार लिमिटेड लाइबिलिटी कंपनी को तो आप बड़े प्रोजेक्ट भी कर सकते हैं, ठीक है ना। तो आप इसके अंदर दोनों ओपिनियंस लिख सकते हैं, वो आपकी मर्जी है जो आप लिखना चाहें, ठीक है। मैं आपको इसके अंदर फोर्स नहीं करूंगा कि आप मेरी कही हुई बात लिखें, ठीक है, इसलिए मैं आगे जा रहा हूँ। ओके, क्वेश्चन 20 मार्क्स का क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। अब आते हैं स्पोर्ट्स क्लब पे। अच्छा इसकी पहले, अच्छा अकाउंटिंग का जो है क्वेश्चंस का, मैं हमेशा अपने बच्चों को एक बात समझाता हूँ, हमेशा समझाता हूँ, अकाउंटिंग का सवाल अटेम्प्ट करने से पहले जो है उसकी रिक्वायरमेंट पढ़ो कि उन्होंने मांगा क्या। एक सब्सक्रिप्शन अकाउंट मांगा है, ओके, और कैफे का प्रॉफिट मांगा है, ओके, ठीक है, दो चीजें हो गई। अच्छा तीसरा इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट मांगा है, ओके। उसके बाद इन्होंने जो है वो दो थियोरिटिकल टाइप क्वेश्चंस इन्होंने पूछे और ये सवाल कंप्लीट हो गया 20 नंबर का, ठीक है जनाब। अच्छा अब हम आते हैं दोबारा इस सवाल पे और इस क्वेश्चन को हम स्टडी करते हैं। द क्लब फाइनेंशियल बीएच स्पोर्ट्स क्लब प्रोवाइड स्पोर्टिंग फैसिलिटीज एंड अ कैफे फॉर द यूज ऑफ इट्स मेंबर्स एंड गेस्ट। द क्लब फाइनेंशियल ईयर एंड ऑन 31st जुलाई द फॉलोइंग इंफॉर्मेशन इज अवेलेबल, एसेट्स एंड लायबिलिटीज, बैंक। अच्छा ये बात ध्यान में रखना कि यहाँ पे इन्होंने क्या कि जो फर्स्ट कॉलम है फर्स्ट अगस्त 2019 इसका ओपनिंग है, 31 जुलाई 2020 ये क्लोजिंग। कभी कभी क्या करते हैं उल्टा दे देते, 20 इधर 19 उधर कर दिए, बच्चे क्या करते हैं पहले वाले को क्लोजिंग ओपनिंग समझते, दूसरा से क्लोजिंग समझते, इस दफा ऐसा ही है। लेकिन कभी कभी क्या होता है कि ये इसको रिवर्स कर देते, तो प्लीज आप ध्यान से पढ़िएगा कि कौन सा ओपनिंग है कौन सा क्लोजिंग है, ठीक है, क्योंकि इसमें दो कॉलम है ये देखें, तो ये कभी कभी ऐसी हरकत करते हैं, ठीक है ना। तो ये हमारा ओपनिंग कॉलम हो जाएगा, ये क्लोजिंग हो जाएगा, ठीक है ना, ये ओपनिंग हो गया आपका और ये जो है आपका क्लोजिंग हो जाएगा। तो ये कभी कभी ऐसा करते हैं कि उल्टा सीधा कर देते हैं इसको, तो ये ध्यान में रखिएगा, ठीक है। अच्छा अब हमें पता है कि सब्सक्रिप्शन अकाउंट हमें बनाना है, सब्सक्रिप्शन के बारे में हमारे पास क्या क्या इन्फॉर्मेशन है वो हमें देखनी है, ठीक है, जो सब्सक्रिप्शन से जिसका ताल्लुक है। देखो ये सब्सक्रिप्शन एक आ गया, रिसीव ड्यूरिंग द ईयर, ये आ गया। अच्छा चलो उसके बाद आपके पास सब्सक्रिप्शन इन एरियर्स यानी रिसीवेबल और सब्सक्रिप्शन एडवांस यानी प्रीपेड, ठीक है, ये आपके पास इंफॉर्मेशन मौजूद और आपको सब्सक्रिप्शन का अकाउंट बनाना है, ठीक। अच्छा एक बात ध्यान में रखिएगा, सब्सक्रिप्शन का जब आप अकाउंट बनाते हैं तो उससे पहले आपने क्या करनी है, मेरे जैसा एक कैलकुलेशन करनी है मेरे फॉर्मूले से, ठीक है, मैं आपको फॉर्मूला अभी सिखा देता हूं, ठीक है, मैं आपको नया फॉर्मूला सिखा देता हूं, आप उससे जो है ना पहले वो फॉर्मूले को फॉलो करें, पहले आपको काम आएगा। देखो सब्सक्रिप्शन इनकम अगर आपको निकालनी है तो कितनी कैसे निकालते हैं, सब्सक्रिप्शन इनकम इज इक्वल टू कैसे निकलेगी, ये फॉर्मूला याद रखिएगा, सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड, ठीक है, प्लस प्रीपेड
subscription at start plus accrued subscription at end minus prepaid subscription at end minus accrued subscription subscription is spelling with the subscription at start. ये फॉर्मूला एवरग्रीन फॉर्मूला, आपकी सब्सक्रिप्शन आराम से कैलकुलेट हो जाएगी। समझ आ रही बात? आपको कोई टेंशन लेने की जरूरत है ही नहीं, सब्सक्रिप्शन आप आराम से रिकॉर्ड कर सकते हैं, कोई टेंशन नहीं। अच्छा, अब इस सवाल में क्या है, सब्सक्रिप्शन रिसीव जो है हमारे पास क्या हो गया भाई? ओके, सब्सक्रिप्शन रिसीव जो है हमारे पास वो कितना है, ये मेरा फॉर्मूला याद रखिएगा। अच्छा, सब्सक्रिप्शन इनकम निकालने के लिए बहुत काम आएगा आपको, ठीक है। सब्सक्रिप्शन रिसीव हमारे पास कितना है, अब हम निकाल रहे हैं सब्सक्रिप्शन इनकम। ठीक है, अच्छा इस सवाल में सब्सक्रिप्शन रिसीव है आपके पास 9960। अच्छा, उसके बाद आपने प्लस करना है प्रीपेड सब्सक्रिप्शन एट स्टार्ट। तो प्रीपेड सब्सक्रिप्शन एट स्टार्ट हमें दिया हुआ ही नहीं, चलो ठीक है, तो इसको हम जीरो कर देंगे, या इसको नहीं लिखेगा, जीरो कर दे, ठीक। अच्छा, उसके बाद दिया हुआ है अक्रूड सब्सक्रिप्शन एट एंड। अच्छा जनाब, अक्रूड सब्सक्रिप्शन एट एंड है 720, ये इसको ऐड कर दें, ठीक है, हो जाएगा प्लस 720। अब ये कहाँ चला गया, ये है 720, ठीक। अच्छा, उसके बाद है आपके पास अक्रूड सब्सक्रिप्शन एट एंड, ये आपने ऐड कर दिया, ओके। प्रीपेड सब्सक्रिप्शन एट एंड ये है 120, इसको माइनस कर दें, ठीक। अच्छा, और आपके पास है अक्रूड सब्सक्रिप्शन एट स्टार्ट, आपके पास दिया हुआ है 360, इसको भी माइनस कर दें। आंसर क्या आएगा आपके पास, ये उठाया कैलकुलेटर, कैलकुलेट कर लें, 9960 प्लस 720 माइनस 120 माइनस 360, ये आंसर आ गया 10,200। ये आपकी सब्सक्रिप्शन इनकम होनी चाहिए इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में। ये अगर आप कैलकुलेट कर लेंगे ना फॉर्मूले से, फटाफट कैलकुलेटर से, यकीन करें आपको बहुत आसानी हो जाएगी, ठीक है। अब हम चलते हैं दोबारा अपने सवाल पे जहां पर हम थे, पहुंच गए जी हम वहां पे वापस भी आ गए, ठीक है। अच्छा जनाब, अब हम क्या करते हैं, यहाँ पे जाते हैं तो सब्सक्रिप्शन अकाउंट जो है हम बनाना शुरू कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो है सब्सक्रिप्शन अकाउंट आपका जो है वो बन जाएगा। अच्छा जनाब, सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे 2019, और यहाँ पर आ जाएगा अगस्त 1, ठीक। और यहाँ पर आ जाएगा बैलेंस BD, ठीक है, ये एरियस के लिए आ जाएगा। यहाँ पर एरियस का बैलेंस यहाँ पर आता है, कितना है एरियस का बैलेंस हमारे पास, एरियस का बैलेंस है हमारे पास ओपनिंग 360, ये आ गया 360। अच्छा, और रिसीव्ड इन एडवांस यानी जो प्रीपेड सब्सक्रिप्शन है उसका हमारे पास ओपनिंग बैलेंस नहीं है, ठीक है जनाब, डन हो गया। अच्छा, उसके बाद यानी ओपनिंग बैलेंस यहाँ पर नहीं है हमारे पास, तो फिर यहाँ पर जो है हम दोबारा जो भी जब ट्रांजेक्शन आएगी वो 2020 की आएगी, 2020 ओपनिंग बैलेंस तो है नहीं इसका। अच्छा, 2020 में क्या हुआ, यहाँ पर
हम क्या करेंगे कि जो हमें रिसीव हुआ है ना कैश, वो कितना रिसीव हुआ है टोटल कैश, मतलब जो हमें सब्सक्रिप्शन रिसीव हुआ है कैश बुक में, वो 9960 है। अच्छा, अब इसकी डेट क्या हम क्या डालेंगे, July 31st कर देंगे इसकी डेट, July 31st। ठीक, ये डेट आ गई। और यहाँ पर जो है आ जाएगा, अच्छा बैंक डेबिट होगा, जब पैसे आते हैं तो बैंक डेबिट होता है, और डायरेक्ट कैश बुक में बैंक डेबिट हुआ है तो बैंक डेबिट होगा, तो सब्सक्रिप्शन क्रेडिट होगा, यहाँ पर रीजन आ जाएगा बैंक, और यहाँ पर आ जाएगा आपका, अच्छा ओके, एक चीज जो मैं यहाँ भूल गया वो है डॉलर साइन, प्लीज भाई जरा ख्याल रखना करेंसी का, डॉलर साइन, ये सारी चीजें जो है ना आपके कैलकुलेट होती है आपके क्या आपके प्रेजेंटेशन के। अच्छा, बैंक का अमाउंट आ गया 9960। ठीक है, बैंक डेबिट, सब्सक्रिप्शन क्रेडिट, ये आ गया। ठीक है जनाब। अच्छा, अब हमें ये देखना है कि यहाँ पर July 31st को, ठीक है, इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में कितना अमाउंट जो है ना वो जाएगा, हमें तो पता है 10,200 हम पहले कैलकुलेट करके बैठे हैं। यहां पर क्या करते हैं टीचर्स, आपको ये सिखाते हैं कि इस अकाउंट के जरिए आप इसको निकाल लें, निकाल सकते हैं भाई, बिल्कुल सही कह रहे हो, लेकिन बेहतर पता है क्या होता है कि आप उसको फॉर्मूले से पहले कैलकुलेट करते, ताकि आपको ये आइडिया रहे कि जी क्या होना चाहिए। अच्छा, अब होगा क्या कि आपका जो सब्सक्रिप्शन रिसीवेबल है 720, उसका बैलेंस कैरी डाउन यहां पर आएगा 31st जुलाई। ठीक है, आपने यहां पे रिपोर्ट कर दिया बैलेंस, बैलेंस सीडी। अच्छा, कौन सा वाला आएगा यहां पे, जो रिसीवेबल का होगा, और वो कितना है 720, यहां पे आ गया 720। अच्छा जनाब, और यहां पर जो है प्रीपेड का जो है बैलेंस सीडी आ जाएगा। ठीक है, 31st को, ठीक, और यहां पर आ जाएगा प्रीपेड का जो है बैलेंस सीडी, वो यहां पर आ जाएगा। और प्रीपेड का बैलेंस सीडी आपके पास कितना है, ये है आपके पास 120। ठीक है, अब ये अमाउंट आपको निकालना है। तो टीचर्स आपको क्या बताते, अब सही बता रहे, बेचारे जगह बिल्कुल सही है सारे टीचर्स, मैं ये नहीं कह रहा गलत है, वो आपको क्या करते, वो ये कहते कि जी पहले इसका टोटल कर ले, तो 9960 का टोटल जो है 9960 प्लस 720, 9960 प्लस 9960 प्लस 720, ये टोटल आपके पास आएगा 10,680। ठीक है, 10,680 ये आ जाएगा। ठीक, और जाहिर है कि यहां पर भी टोटल जो है 10,680 होगा। अब जो 10,680 में से बाकी दो चीजें माइनस कर दें, 360 और 120, 10,200 आंसर आ जाएगा, 10,200 आंसर आ जाएगा। आगे सॉल्व हम पहले चेक कर चुके हैं, ठीक है ना। तो यहां पर आपने क्या करना है, क्योंकि हम पहले चेक कर चुके हैं, इसका मतलब जो अमाउंट निकला वो सही, इसका मतलब है कि आपने सारी प्लेसिंग जो है ना वो सही की। अगर मैं इसलिए बच्चों को ये समझाता हूँ कि उसको पहले फॉर्मूले से कैलकुलेट करें, अल्लाह ना करे अगर आपकी कोई प्लेसिंग गलत हो गई तो आपको फॉर्मूले से पता होगा कि यार मेरा इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट ये नहीं आ रहा और ये आना चाहिए 10,200, इसका मतलब मैंने कोई अमाउंट किसी गलत जगह रख दिया। आगे सुन, अच्छा अब यहां पर हमारा काम क्या है, एक मिनट, अच्छा जनाब यहां पर हम जो है क्या डालना भूल गए, 2020 डालना भूल गए हमें। अच्छा, अब दोबारा 1st अगस्त यहां पर आ जाएगा, August 1। ठीक, और इसमें आ जाएगा बैलेंस बीडी एरियर्स का, यानी अक्रूड का बैलेंस बीडी यहां पर आ जाएगा, प्लीज लिखना नहीं भूलेगा, 720। और प्रीपेड का जो है वो आ जाएगा यहां पर
August 1 बैलेंस पीडी प्लीज लिखना नहीं भूलिएगा. बच्चे क्या करते हैं यहाँ पे इसको छोड़ देते हैं ऊपर सीडी में लिख के, प्लीज इसका जो है वो जरूर लिखिएगा. ये आ रहा है यहाँ पे आपका 120, ये जरूर लिखिएगा. अब आपका अकाउंट जो है वो कंप्लीट हो गया, ठीक है. और ये आपने जरूर चेक करना है, ये वाला ये फॉर्मूले से आपने जो है वो चेक करना है, ये बात ध्यान में रखिए. तो ये चीज जो है आपने फॉर्मूले से जो है वो आपने चेक कर लिया, इसको कभी नहीं भूलेगा भाई, ठीक है, कि भाई आपकी अमाउंट सही है. क्योंकि अगर आपने की प्लेसिंग गलत हो गई, कोई चीज होती है इंसान गलत कर जाता है कभी कभी प्लेसिंग, तो यहाँ पर ये नहीं होना चाहिए, ठीक. ओके अच्छा अब आते हैं कैलकुलेट द कैफे कैफे प्रॉफिट. अच्छा अगर इन्होंने कहा होता, यहाँ पे एक चीज का ध्यान में रखिएगा, अगर इन्होंने कहा होता कि कैलकुलेट द ग्रॉस प्रॉफिट हो या प्रिपेयर ट्रेडिंग अकाउंट ऑफ कैफे, तो हमें सिर्फ ग्रॉस प्रॉफिट तक कैलकुलेट कर, लेकिन इन्होंने कैफे प्रॉफिट का इसका मतलब पूरी कैलकुलेशन होगी, ठीक है जनाब. तो अब ये देखते हैं कि भाई हमारे पास जो है वो आप जो है वो क्या कहते हैं इसको, कैफे की क्या इंफॉर्मेशन हमारे पास है वो हमें देखना जनाब. अच्छा कैफे की इंफॉर्मेशन हमारे पास क्या क्या है वो देख लेते हैं. अच्छा कैफे की जो टेकिंग्स है, रेवेन्यू, अच्छा जनाब एक बात ध्यान में रखिए, यहाँ पर आपको एक चीज का ख्याल रखना है, वो ये कि चलो कैफे यहाँ पे हमने लिख दिया कि भाई रेवेन्यू जो है आपका रेवेन्यू जो है वो आ गया, यहाँ पर आपने रिपोर्ट कर दिया कितना भाई आपका रेवेन्यू, आपका रेवेन्यू है कैफे का 13,520 आपने यहाँ रिपोर्ट कर दिया. और मैंने गलती कर दी है, वो ये कि मैंने डॉलर साइन नहीं लगाया, तो डॉलर साइन लगा लेते हैं, 13,520 डॉलर्स जो है ये आपका रेवेन्यू हो गया. अच्छा उसके बाद यहाँ पर आपकी हेडिंग आ जाएगी, हेडिंग का नाम होगा कॉस्ट ऑफ सेल्स. अच्छा बहुत से बच्चे इसको कॉस्ट ऑफ गुड सोल्ड भी लिखते हैं, अगर कॉस्ट ऑफ गुड सोल्ड आप लिख रहे हैं इट्स ओके नो प्रॉब्लम, लिख लें आप, कोई टेंशन नहीं, ठीक है, कोई आपके मार्क्स नहीं कटते. क्योंकि मैं जब इनकी वर्कशॉप में गया था तो उन्होंने मुझे कहा था, जो सब्जेक्ट इंचार्ज है आपकी अकाउंट्स की मिस कैथरीन, उन्होंने कहा था कि जो है हम टर्मिनोलॉजीज के मार्क्स नहीं काटते कभी भी, अगर कोई बच्चा जो है अमेरिकन टर्मिनोलॉजी या कोई और टर्मिनोलॉजी पुरानी टर्मिनोलॉजी वगैरह अगर यूज करता है तो हम उसके मार्क्स नहीं काटते, हमारी जो है मतलब पॉलिसी नहीं किसी के मार्क्स काटने. ओके अच्छा जनाब अब हमने क्या किया, यहाँ पे ले लिया, सबसे पहले आएगा आपका ओपनिंग इन्वेंट्री ऑफ, ओपनिंग इन्वेंट्री आएगा कैफे 520 है, ठीक है, ये आ जाएगा ओपनिंग इन्वेंट्री ऑफ कैफे, ठीक है, ये आ जाएगा आपके पास डॉलर कितना था 520, ठीक. अच्छा इसमें फिर आप करेंगे ऐड, परचेसेस. अच्छा परचेसेस जो है आपकी वो है 8,190 आपने यहाँ डाल दिया, 8,190 अलाइनमेंट जरा चेक कर लूँ, परचेसेस आ गया. अच्छा और जब इन दोनों को आप ऐड करेंगे तो आपके पास आ जाएगा अमाउंट कैलकुलेटर यहाँ 520 + 8190 और ये अमाउंट आ गया 8710, ये आपके पास अमाउंट आ गया 8710, ये आपके पास आ गया. अच्छा इसमें से आपने करना है यहाँ पे लेस इन्वेंट्री ऑफ कैफे, ये आपकी क्लोजिंग इन्वेंट्री जो है. अच्छा अकाउंटिंग में काम चीज का ध्यान में रखिएगा कि जब भी आप कोई नेगेटिव फिगर लिख रहे हो, माइनस कर रहे हो, तो आप क्या कीजिएगा उसको ब्रैकेट में लिख लीजिएगा, समझिए, कोई नंबर नहीं कटता उसको, जाहिर से उनको पता है,
ब्रैकेट का मतलब है नेगेटिव फिगर, आपको जब कैलकुलेटर से करोगे गलती से अगर आपने क्लोजिंग इन्वेंट्री का अमाउंट ऐड कर दिया, क्योंकि वो लेस तो आपने साइड पे लिखा हुआ, आपने लेस तो लिखा हुआ मैं भूलूंगा, और अगर आप भूल गए आपने इसको ऐड कर दिया पूरा क्वेश्चन गया, समझ गए। अच्छा क्लोजिंग इन्वेंट्री कितनी है इसकी, 770, आपने यहाँ लिख दिया ब्रैकेट में 770, ब्रैकेट में लिखेंगे कभी आप गलती नहीं करेंगे, ठीक है। तो जब इसको माइनस करेंगे तो आपके पास जो है वो कॉस्ट ऑफ सेल्स आ जाएगी 7000, ठीक है, वही आपने रिपोर्ट कर दी, वो यहाँ रिपोर्ट करेगा, ठीक है। ये आ गया आपके पास, माइनस करने के बाद आपके पास कितना आ जाएगा, 8710 माइनस 770, तो ये आ जाएगा 7940 आ गया, ठीक है। ये आ गई आपकी कॉस्ट ऑफ सेल्स, ठीक है, आपने लिख दिया कॉस्ट ऑफ सेल्स, ठीक। अच्छा अब यहाँ पर आ जाएगा आपके पास ग्रॉस प्रॉफिट, ठीक है, इसको माइनस करना है ना, तो मैं क्या करता हूँ उसको ब्रैकेट में लगा देता हूँ ताकि जो है आपसे गलती ना हो कल, ये आ गया आपका ब्रैकेट, सही, ठीक है। तो ये आ गया आपका रेवेन्यू माइनस सेल्स, ये आपका आ गया यहाँ पे ग्रॉस प्रॉफिट, और ये ग्रॉस प्रॉफिट आपका आ जाएगा माइनस 13520 5580, ये आपका ग्रॉस प्रॉफिट आ गया 5580। अच्छा अब इसमें से आपको क्या लेस करने, और कुछ दिया हुआ है इसके बारे में, हाँ ये दिया हुआ है वेजेस कैफे स्टाफ की 2750। अच्छा अब अक्रूड वेजेस आपको दी हुई है, ठीक है, अक्रूड वेजेस जो है स्टार्ट में भी दी हुई है एंड में भी दी हुई है, तो स्टार्ट की अक्रूड वेजेस जो है वो लेस होंगी, और एंड की जो अक्रूड वेजेस है वो ऐड हो जाएंगी। वो फॉर्मूला मैंने आपको बताया था, चाहिए तो मैं आपको वो फॉर्मूला दोबारा देता हूँ, एक्सपेंसिस का भी वही फॉर्मूला, ठीक है। जाते हैं हम दोबारा अपने वर्ड पे और इसको देखते हैं कि एक्सपेंसिस के लिए क्या फॉर्मूला, ठीक है। तो एक्सपेंसेस का भी यही फॉर्मूला है, ध्यान में रखिएगा, एक्सपेंस फॉर द ईयर कैलकुलेट करने का फॉर्मूला है, अबे क्या हो रहा है, फॉर द ईयर कैलकुलेट करने का फॉर्मूला है कि टोटल एक्सपेंस ऑफ द ईयर कैसे निकालेंगे, तो ये होगा एक्सपेंसेस पेड, ठीक, और बाकी फॉर्मूला यही आएगा, ठीक है, प्लस प्रीपेड एट स्टार्ट, ठीक, प्लस प्रीपेड सॉरी अक्रूड एट एंड, ठीक है, माइनस प्रीपेड एट एंड माइनस अक्रूड एट स्टार्ट, फॉर्मूला वही, ठीक है। अच्छा अब इन्होंने जो है फॉर्मूला वही है, तो हम वापस वही चलते हैं। अच्छा जनाब हम आ गए जहां पे हम पहुंचे हुए थे, अपने काम कर रहे थे। अब यहाँ पे क्या हुआ कि हमारे पास जो है जो एक्सपेंस है वेजेस एक्सपेंस वो पे हुआ है 2750, हम लिखेंगे wages of cafe staff, और ये हम ये लिखेंगे ये पे हुआ है 2750। अच्छा माइनस आपके पास दो अक्रूड्स दिए हुए, इसका अक्रूड रेट स्टार्ट 60 माइनस हो जाएगा, और एट एंड जो है आपका वो जो है प्लस हो जाएगा, एट एंड कितना 80, ये आपका प्लस हो जाएगा, और ये अमाउंट बनेगा आपका 2750, ओके, माइनस 60 प्लस 80, ये आ जाएगा 2770, ये यहाँ पे आपने रिपोर्ट कर दिया 2770, और कोशिश करें कि इसको जो है ब्रैकेट में कर दें ताकि ये जो है आपको याद रहेगा, ये माइनस करना है, ठीक है ना। और यहाँ पर जो है आपका नेट प्रॉफिट आपका आ जाएगा
या प्रॉफिट ऑफ ऑफ कैफे क्या मांगा है वो वर्ड आप भी यूज कर सकते हैं, कैफे प्रॉफिट तो आपका आ जाएगा यहाँ पर, कैफे प्रॉफिट माइनस करने का 5580 माइनस 2770, ठीक है ना, तो ये जो है आपका अमाउंट आ जाएगा कितना आ जाएगा, माइनस माइनस 5580 आंसर आ जाएगा 2810, ठीक है 2810 ये आपका कैफे प्रॉफिट आ गया, ठीक है। अच्छा लाइंस में ड्रॉ कर दूं ताकि आपको याद रहे कि ठीक यहाँ हमने ऐड किया था, अच्छा यहाँ हमने जो क्लोज किया था, ठीक है फिर यहाँ कॉस्ट ऑफ सेल्स, अच्छा फिर यहाँ पे ग्रॉस प्रॉफिट आ गया, इसमें से इसको माइनस किया तो ये हमारा जो कैफे का प्रॉफिट था, ठीक है क्लियर है बात। और चाहिए तो मैं इसको थोड़ा सा नीचे कर दूँ, ठीक है इसको भी सही कर देते थोड़ा सा जो है, ठीक है ये जो है आपका और ये वाला लाइन जो है ये क्यों आ रही भाई, ये यहाँ आई ठीक है, ये आपका जो है तैयार हो गया कैफे ग्रॉस प्रॉफिट 4 नंबर, ठीक आगे चलते हैं। अच्छा अब हम आते हैं इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट, हाय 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 हाय, अच्छा इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में आते हैं तो पहले हमारी यहाँ पर जो है वो हेडिंग आ जाएगी, हेडिंग का नाम होगा इनकम। अच्छा इस वक्त जो है हमारी जो है वो जो इनकम है, एक तो ये आएगी इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट्स, ठीक है ये आएगी आप ये एक इनकम है, ठीक, और दूसरी जो आपकी इनकम है वो ये समझ गए, ये मैंने आपको याद दिलाने के लिए यहां लगाई है कि दो इनकम है, मेरे ख्याल तीसरी कोई इनकम है ही नहीं इनके पास, नहीं कोई और किसी और किस्म की इनके पास इनकम कोई इंटरेस्ट इनकम वगैरह कोई एक्स्ट्रा इनकम नहीं है, ये मेरे सवाल जो है यहाँ पे मेरे पास है बार बार जो है वो ऊपर नीचे करना पड़ता है तो इसलिए मैंने जो है सवाल अपने पास यहाँ भी खोला हुआ। अच्छा जनाब अब इनकम हमारे पास जो है हम आगे दोबारा इस पर इसको हमने बड़ा कर दिया हेडिंग, ठीक अच्छा इनकम आ गई, अच्छा जनाब अच्छा इनकम में हमारे पास आ जाएगा सबसे पहले सब्सक्रिप्शन, ठीक सब्सक्रिप्शन थी हमारे पास $10,200 लगाने की जरूरत थी क्योंकि डॉलर साइन इन्होंने लगा के थी, ठीक, और दूसरी हमारे पास थी कैफे प्रॉफिट, हमारे पास एक कैफे प्रॉफिट, ठीक यहाँ पर हम उसको ऐड कर देंगे, कैफे प्रॉफिट हमारे पास कितना है भाई, कैफे प्रॉफिट कितना था भाई, हेलो भूल गया ऊपर जाके देख लेता, ये कैफे प्रॉफिट था हमारे पास 2810, ठीक 2810 इन दोनों को हमने ऐड करना है, ऐड करने के बाद जो है ये हमारे पास ऐड हो गए, ऐड होने के बाद हमने इसको यहां रिपोर्ट करना है, ठीक है इस कॉलम में, अब हम क्या करेंगे इसको इस कॉलम में रिपोर्ट कर देंगे कि ऐड करने के बाद जो है हमारी टोटल इनकम कितनी बन रही है, वो बन रही है 13,010 ये हमारी इनकम, ठीक है उसके बाद हमारी हेडिंग आ जाएगी यहां पर
expenditure. एक्सपेंडिचर की स्पेलिंग गलत कर दी है, एक्सपेंडिचर ठीक है। आगे हमारी हेडिंग थोड़ा बड़ा कर लेते हैं, ठीक है। अच्छा, अब एक्सपेंडिचर में हमारे पास सबसे पहले क्या है, कैफे से रिलेटेड आपको एक्सपेंडिचर नहीं आएगा, कैफे की एक सैलरी थी हमने उसमें डाल दी। अब हमारे पास एक्सपेंडिचर्स कौन कौन से हैं वो हमारे पास जो है वो रिपोर्ट होंगे, ठीक है। अच्छा, वेजेस है हमारे पास स्पोर्ट्स स्टाफ की, वेजेस किसकी, वेजेस है हमारे पास स्पोर्ट्स स्टाफ की, स्पोर्ट्स की स्पेलिंग भी गलत हो गई, स्पोर्ट्स स्टाफ की। और ये हमारे पास है, अच्छा इसकी कोई एडजस्टमेंट नहीं है, ये हमने पे किए 5000, हमने पे किए वेजेस, ठीक है। और इसकी कोई एडजस्टमेंट नहीं ऊपर, यानी एंडिंग क्लोजिंग कुछ ऐसा दिया हुआ नहीं कि जो हमें फॉर्मूले में यूज करना, तो हम क्या करेंगे सीधा सीधा यहाँ रिपोर्ट कर देंगे 5220, ठीक। अच्छा चलो, सेकंड है हमारे पास इंश्योरेंस, ठीक है। इंश्योरेंस जो है हमने पे किया 1430, सी एडजस्टमेंट देखते हैं, मतलब कुछ एंडिंग क्लोजिंग दिया हुआ। इंश्योरेंस हमें दो प्रीपेड दिए हुए, प्रीपेड एट स्टार्ट एंड प्रीपेड एट एंड, तो प्रीपेड एट, अच्छा वही फॉर्मूला हमारे पास है इंश्योरेंस का, चाहिए तो मैं फिर दिखा देता हूँ फॉर्मूला, मैंने ये लिखवा दिया है बार बार, आप चाहे तो उसको पॉज करके आप नोट कर सकते हैं कि एक्सपेंस होता है, ये निकालने के लिए क्या होता है, जो भी एक्सपेंस आपने पे किया है उसमें आपके पास अगर प्रीपेड एट स्टार्ट है तो वो ऐड हो जाएगा, प्रीपेड एट एंड है तो वो माइनस हो जाएगा, यही होगा ना भाई। तो अब हम क्या करेंगे, वापस जाते अपने पेपर पे और ये चेक करते हैं इंश्योरेंस का हमारे पास क्या है। इंश्योरेंस जो हमने पे किया है वो है 1430, 1430, अच्छा। और इसमें प्लस एट एंड जो है, एट स्टार्ट जो है हमारे पास इंश्योरेंस प्रीपेड वो है 400, और एट एंड जो है वो माइनस होगा, दैट इज 440, और हमारे पास ये इंश्योरेंस का अमाउंट आ जाएगा, कितना आ जाएगा चेक कर लेते भाई, ये रहा कैलकुलेटर, 1430 प्लस 400 माइनस 440, तो ये हमारे पास आ जाएगा 1390, ठीक है जनाब, ये हो गया इंश्योरेंस, ओके। उसके बाद अच्छा मैं ये फॉलो कर रहा हूँ रिसीट एंड पेमेंट यानी कैश बुक को बेसिकली। अच्छा उसके बाद है आपका स्पोर्ट्स इक्विपमेंट, ठीक है, स्पोर्ट्स इक्विपमेंट एसेट है वो नहीं आएगा, उसका कोई काम ही नहीं है। अच्छा उसके बाद आएगा हमारे पास स्पोर्ट्स इक्विपमेंट के बाद क्या आएगा भाई, वो तो नहीं आएगा जाहिर, वो तो है नहीं, वो तो बैलेंस शीट का आइटम है, इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट का आइटम ही नहीं, ठीक है, तो वो नहीं आएगा। अब हम क्या करते हैं, अब हम चेक करते हैं नेक्स्ट स्पोर्ट्स हॉल एक्सपेंसेस, यस स्पोर्ट्स हॉल एक्सपेंसेस है हमारे पास भाई। अच्छा स्पोर्ट्स हॉल एक्सपेंसेस जो है इसकी कोई ओपनिंग एंडिंग बेंडिंग प्रीपेड शीपेड दिया हुआ है, नहीं, स्पोर्ट्स हॉल एक्सपेंसेस हमारे पास किसी किस्म का भी नहीं दिया हुआ है, तो हम क्या करते हैं स्पोर्ट्स हॉल एक्सपेंसेस जो है वो उसको एज इट इज रिपोर्ट कर देते हैं, स्पोर्ट्स हॉल एक्सपेंसेस, ठीक है, ये हमारे पास एज इट इज आ जाएंगे। और ये कितने बनते हैं भाई, 3360, ठीक है, आ गए। अच्छा और कोई एक्सपेंस हमारे पास रह गया, डिप्रिसिएशन रह गया है भाई, ठीक है, डिप्रिसिएशन। अच्छा डिप्रिसिएशन हमारे पास दो है, कैसे दो है मैं दिखाता हूँ, डिप्रिसिएशन जो है हमारे, हम क्या करते हैं डिप्रिसिएशन को ऐसे हेडिंग बना के और यहाँ पर
जो है पहला लिखते हैं, मैं बताता हूँ दो कैसे। अभी हम क्या करते हैं, ऊपर वाले पेपर पे पेज पे वापस जाते थे, ये देख, नहीं बल्कि इससे भी ऊपर, ये देख, देखो एक आपके पास है स्पोर्ट्स इक्विपमेंट और एक आपके पास है स्पोर्ट्स हॉल, ठीक है। अच्छा, स्पोर्ट्स हॉल का जो डिप्रिसिएशन है वो बहुत आसान है, क्योंकि उसको आपने सिर्फ वैल्यूएशन पे निकालना है। स्टार्टिंग 17,000 है, एंडिंग जो है 16,000, यानी 16,560। हम क्या करेंगे, इसको रिवैल्यूएशन मेथड से निकालेंगे, 17,000 माइनस 16,560, तो ये 440 आपके पास डिप्रिसिएशन आ जाएगा स्पोर्ट्स हॉल का। अच्छा, स्पोर्ट्स इक्विपमेंट का जो डिप्रिसिएशन है वो कैसे निकलेगा, स्पोर्ट्स इक्विपमेंट की जो बुक वैल्यू है वो है 3,900 एट स्टार्ट, और उसके बाद आपने जो है खरीदा है स्पोर्ट्स इक्विपमेंट यहाँ पर, ये रहा 2,100, ये आपने खरीदा, तो ये ऐड कर लेंगे तो कितना हो जाएगा 3,600, सॉरी 3,900 है मेरे ख्याल, और फिर 2,100, 3,900 प्लस 2,100, ये आ गया आपके पास 6,000, सही। और इन्होंने कहा 10% रिड्यूसिंग बैलेंस मेथड, तो भाई पुराना तो डिप्रिसिएशन हमें पता ही नहीं है कितना, रिड्यूसिंग बैलेंस मेथड अप्लाई नहीं हो सकता क्योंकि इसको कॉस्ट से निकालना पड़ेगा, क्योंकि कोई पुराना डिप्रिसिएशन तो हमें पता ही नहीं, कोई दिया हुआ है, कोई भी नहीं दिया हुआ पुराना, बात समझ में। तो अब हम क्या करेंगे, नीचे जाएंगे, यहां थे हम, यहां थे हम, इसमें जो है डिप्रिसिएशन जो है हमारे पास आ जाएगा यहाँ पर स्पोर्ट्स हॉल का 440, तो हमने वैल्यूएशन से निकाला, रिवैल्यूएशन से स्पोर्ट्स हॉल ये आ गया हमारे पास 440, और दूसरा हमारे पास आ जाएगा क्या नाम था इसका, स्पोर्ट्स इक्विपमेंट ना, स्पोर्ट्स इक्विपमेंट, और इसका आ जाएगा 600, आ जाएगा हमारे पास। अच्छा, अब हमने क्या करना है, ये सारे एक्सपेंसेस का जो है टोटल लेना है, 1, 2, 3, 4, 5 एक्सपेंसेस हमारे पास, ठीक है, 1, 2, 3, 4, 5 एक्सपेंसेस है, तो हमने क्या करना है कि इसका जो है वो ये लाइन आ गई टोटल एक्सपेंसेस, और वो टोटल एक्सपेंसेस जो है वो हमने यहाँ पर रिपोर्ट कर दिए, बराबर वाली लाइन में रिपोर्ट कर देंगे यहाँ पे टोटल करके, और उसको माइनस कर देंगे, ठीक है। तो टोटल एक्सपेंसेस हमारे कितने बनते हैं वो यहाँ लिख ले भाई, टोटल एक्सपेंसेस हमारे पास यहाँ आ जाएंगे, ये बनते हैं टोटल आप कर लें 5,5,5,220 प्लस 1,390 प्लस 3,360 प्लस 440 प्लस 600, ये बनते हैं 11,010, ठीक है, ये बनेंगे 11,010, ठीक है। इसको आपने जो है यहाँ पे टोटल मारा, और कोशिश करें कि इसको जो है ये जो अमाउंट है वही मेरी वाली बात याद रखिएगा, जो अमाउंट माइनस करना हुआ करे उसको जो है आपने ब्रैकेट में डाल दिया, बस खत्म, ताकि आपसे कोई मिस्टेक ही नहीं होगी कभी भी कि भाई ये माइनस का आइटम, यहाँ पर जो है आपका आ जाएगा सरप्लस, या सरप्लस ही आ रहा है ना, ये आ रहा है 2,000, ये आ गया सरप्लस आपका, और फिगर यहाँ पर आ जाएगा, ठीक, ये जो है आपका नाम कंप्लीट हो, डन, क्लियर हो गई बात, तो ये माशाल्लाह आपका काम जो है कंप्लीट हो गया, 7 नंबर का है ये सब। अच्छा जनाब, एक्युमुलेटेड फंड 1 नंबर का, वो
क्या बताते हैं आप, तो आप इसके अंदर जो है ये लिख सकते हैं कि एक्युमुलेटेड फंड का मतलब होता है द डिफरेंस ऑफ टोटल एसेट्स एंड टोटल एसेट्स एंड टोटल लाइबिलिटीज, ये आ गया आपका आंसर एक नंबर, हो गया इजी। आगे चलो, state the effect the surplus or deficit on base income and expenditure account for the will have on accumulated fund. By 2000 का surplus हुआ तो क्या होगा? Accumulated fund at start, जब साल शुरू हुआ था तो जाहिर है वो कुछ और था, जब surplus होगा तो वो बढ़ जाएगा, तो हम लिख देंगे accumulated fund will increase by dollar और जितना आप करेंगे आप इंशाल्लाह बेहतरीन नंबर, इसमें स्टार लेना मुश्किल नहीं होता। चले भाई आगे चलते हैं। हाँ ये आ गया सर, पूरे मैं फाइनेंशियल अकाउंटिंग बहुत सारे प्रोग्राम से पढ़ा चुका हूँ, सारे बच्चे जो है ना वो बोले यार ये एडजस्टमेंट से बहुत डर लगता है। हाँ एडजस्टमेंट बहुत डर लगता है, ठीक है भाई अब आ गए क्या करें, डरते नहीं भाई हम एडजस्टमेंट से, मेरे बच्चे किसी अकाउंटिंग में किसी चीज से नहीं डरते, माशाल्लाह माशाल्लाह, मुझे पसंद ही नहीं मेरे बच्चे डर। रिक्वायर्ड है कॉस्ट ऑफ सेल्स निकालनी है, प्रोविजन ऑफ डाउटफुल डेट्स की कैलकुलेशन करनी है, कर लेंगे भाई, इनकम स्टेटमेंट है, ओहो ठीक है मजेदार, और ये तो टिक का सवाल है, यानी बैलेंस शीट वगैरह रिक्वायर्ड नहीं, इनकम स्टेटमेंट टू कैलकुलेट, सारी इनकम स्टेटमेंट से रिलेटेड चीजें, ठीक है भाई या ठीक है। अच्छा चलो अब हमें निकालना है कॉस्ट ऑफ सेल्स, है ना, कॉस्ट ऑफ सेल्स निकालना, तो पानी पी लो थोड़ी देर, बोल बोल के मेरा गला खुश हो गया। ओके तो हमें जो है वो कैलकुलेट करना है इनकम स्टेटमेंट, ठीक है, और उससे पहले कॉस्ट ऑफ सेल्स हमें निकालनी, पहली रिक्वायरमेंट ठीक है भाई आ जाते हैं। तो कॉस्ट ऑफ सेल्स निकालने के लिए हमारे पास किस किस चीज की जरूरत होती है वो देखते हैं। कैरिज इनवर्ड, अच्छा उसके बाद परचेसेस और ओपनिंग इन्वेंट्री और क्लोजिंग इन्वेंट्री, ये होगा ना भाई, और तो कोई चीज नहीं है। कुछ भी नहीं और बात समझे, और कुछ भी नहीं इसके अंदर हमारे लिए, ठीक है, ओपनिंग इन्वेंट्री, क्लोजिंग इन्वेंट्री, परचेसेस आ गया भाई हमारा, सही है, आराम से हम कैलकुलेट कर सकते हैं, सही है। चला तो एक काम करते हैं कि इसकी कैलकुलेशन पे जाते हैं, ठीक है यहाँ पे आ गया, हम ये सबसे पहले क्या करते हैं यहाँ हेडिंग डाल देंगे हम कॉस्ट ऑफ सेल्स, ठीक ये हमारी हेडिंग बन गई। अच्छा इसमें हम आ गए, सबसे पहले हमने क्या लेना है, ओपनिंग इन्वेंट्री, ठीक है, अच्छा ओपनिंग इन्वेंट्री हमारे पास कितनी है, ओपनिंग इन्वेंट्री हमारे पास है, ओपनिंग इन्वेंट्री हमारे पास है,
ओपनिंग इन्वेंट्री हमारे पास है 1 अक्टूबर 2019 हमारे पास है 66,000 ठीक। अच्छा अब यहाँ आ जाएगा एड परचेसेस ठीक, तो परचेसेस का अमाउंट हमारे पास आ जाएगा। परचेसेस कितना भाई, परचेसेस है हमारे पास 2,63,000 ये आ गया। अच्छा और इसमें क्या ऐड होता है, ऐड कैरेज इनवर्ट्स, इनवर्ट्स लिख दिया, लिखने को मसला नहीं, क्यों टेंशन। कैरेज इन हमारे पास कितना है भाई, कैरेज इन हमारे पास है 1,500 ये आ गया। अच्छा जनाब और अब आपके पास यहाँ पर टोटल आप ले लेंगे ऐड करके ठीक है, तो यहाँ पर जो है मैंने इसको जो है वो टोटल कर दिया। अब ये क्या हुआ, ठीक तो यहाँ पर आ जाएगा अमाउंट ऐड करने के बाद कॉस्ट ऑफ गुड्स अवेलेबल फॉर सेल, इसको कहते हैं हम लोग 66,000 प्लस 2,63,000 प्लस 1,500 ये आ गया 3,30,500 कॉस्ट ऑफ गुड्स अवेलेबल फॉर सेल आपके पास आ गया 3,30,500 ये आ गया 3,30,500 ये आ गया आपका। अच्छा इसके नाम ना भी लिखे उनको मसला नहीं है, मैं बच्चों को तो नाम लिख लिया करें। अच्छा कॉस्ट ऑफ गुड्स अवेलेबल फॉर सेल ये आ गया। अच्छा इसमें से हमें लेस करना है क्लोजिंग इन्वेंट्री, ठीक है क्लोजिंग इन्वेंट्री हमारे पास कितनी है, क्लोजिंग इन्वेंट्री हमारे पास दी हुई है एडिशनल इन्फॉर्मेशन में 59,000 ये आ गया 59,000 ठीक। अच्छा चला अब हमने क्या किया इसमें से इसको, अच्छा फिर वही बात मेरी बात ध्यान में रखना ठीक है, कि जो भी आपको चीज माइनस करनी हो ठीक है उसको भाई आप जो है ना वो ब्रैकेट में लिखो ताकि आपसे गलती ना हो, आप ऐड ना कर दो कहीं गलती से, ये मेरी बात ध्यान में रखना मुझे। तो यहाँ पर आपके पास आ जाएगा अमाउंट ठीक है, ये आ गया यहाँ पर। अच्छा इसको जो है इस वाली लाइन को आपने कर दिया डिलीट ठीक है, ये लाइन आपने थोड़ी सी बड़ी करो। अच्छा जनाब अब आपको चाहिए आंसर कॉस्ट ऑफ सेल्स का, कॉस्ट ऑफ सेल्स का आंसर आ जाएगा 3,35,500 माइनस 59,000 ये आ गया 2,71,500 जो है वो आपका आ गया 2,71,500 ये आ गया आपका यहाँ पर। सही है तो इसको जो है थोड़ा सा इसको जो है ओके ये आपके दो नंबर कोई आपके जो है पैसे दो नंबर नहीं छीन सकते। अच्छा जनाब अब उन्होंने आपसे कहा है कि भाई इंक्रीज एंड डिक्रीज और प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स आपको फाइन करना ठीक है। अच्छा अब देखते हैं डाउटफुल डेट्स के हमारे पास इंफॉर्मेशन क्या है, देखो ट्रेड रिसीवेबल हमें दिया हुआ है 80,500 मैंने क्या किया यहाँ पे ट्रेड रिसीवेबल को रिपोर्ट कर दिया, ट्रेड रिसीवेबल सी आई वी ए बी एल ट्रेड रिसीवेबल हमारे पास है, ओहो हो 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 भाई यहाँ पे एक चीज भूल गया डॉलर साइन ठीक है, डॉलर साइन लगा देना भाई ठीक है। अच्छा यहाँ पे जो है ट्रेड रिसीवेबल मैंने क्या किया यहाँ पे जो है लिख दिया डॉलर, ये है हमारे पास 80,500 है ठीक। अच्छा इसमें से हमें लेस करना है
क्या लेस करना भाई? हमें लेस करना है रियल एक्सपेंस। आपको पता है इसमें क्या हुआ? एक आदमी, उसने अच्छा इरिकवरेबल डेट्स रिटन ऑफ, ये पता है क्या होता है? हमारा कोई कस्टमर हमारे पैसे लेके भाग गया, जेल चला गया। मैं भाग गया मतलब मुल्क से बाहर हो गया। हमें पता भाग गया हो तो अमेरिका, अमेरिका भाग गया पता नहीं पैसे कमाएंगे, हमें नहीं पता। ठीक है भाई, हो सकता है ना। और ये भी हो सकता है कि जो है क्या बोलते हैं, जेल चला जाए, पागल हो जाए। जेल चला गया, पागल हो गया, इसके बाद पैसे मिलने के चांसेस नहीं, तो ये रिटर्न ऑफ हो गया हमारा 500। ठीक है। अच्छा भाई, फिर वही बात कि जो चीज भी आपको लिखनी हो माइनस में, माइनस करनी है उसको आप ब्रैकेट में लिख दे, अल्लाह के वास्ते आपको जो है बड़ा अफाका होगा। ठीक है। और इसको जो है ये आ गया। अच्छा, अब आपके पास जो है इसको माइनस करने के बाद आपके पास जो आंसर आएगा वो यहाँ पर लिखा जाएगा 80,000। समझ गए? ये आपके पास आ गया टोटल डेटस। टोटल डेटस ये आ गया आपके पास। ठीक है, 80,000 ये आ गया इसमें आपके पास अवेलेबल डेटस। ये टोटल ट्रेड रिसीवेबल। अच्छा, अब मसला पता क्या, अब हमें इसमें निकालना बैड डेट। बैड डेट्स क्या होता है भाई? देखो, ये जो प्रोविजन फॉर बैड डेट्स है, ये एक्चुअली बैड डेट्स नहीं है, एक्चुअल बैड डेट्स ये था। समझ लो आपको, ये था एक्चुअल बैड डेट्स। ये एक्चुअल बैड डेट्स निकालने के लिए नहीं बोल रहे हमें। ठीक है। ये जो 80,000 हमारा नेट, ये तो चला गया, जो 500 तो गया, ये तो भाग गया, जेल चला गया, पागल हो गया, हमें टेंशन नहीं। असल मसला ये है, जो बेसिक हमें प्रॉब्लम आ रहा है भाई, वो ये आ रहा है कि 80,000 में शायद कुछ ना मिले। तो प्रूडेंस कॉन्सेप्ट ये कहता है आपके पास कि जो पैसे पे आपको डाउट हो कि शायद ना मिले, वो पैसे को आप उस लॉस को पहले से कैलकुलेट कर लो। बात समझ आ रही? जिस लॉस पे आपको डाउट हो जाए ना, उस लॉस को आप कैलकुलेट कर लो पहले से। हालांकि डाउटफुल है, पता नहीं कि 80,000 में से कौन भाग जाएगा, कौन पागल हो जाएगा, कौन इरिकवर, किसका, हमें नहीं पता। लेकिन एचआरएन प्रूडेंस कॉन्सेप्ट के हिसाब से हम अपने लॉस की तैयारी करके रखते हैं। ये प्रूडेंस कॉन्सेप्ट। समझ आ गई बात? प्रूडेंस कॉन्सेप्ट समझ आ गया? तो यहाँ पर प्रूडेंस कॉन्सेप्ट के हिसाब से हमें क्या करना होता है, हमें वैल्यू निकालनी होती है उसकी, किसकी, प्रोविजन फॉर बैड डेट्स। अब इसमें जो प्रोविजन हमें निकालना है, उसके लिए हमें इस अमाउंट की जरूरत है। इसमें अब कोई कैलकुलेशन इसके साथ नहीं करनी। ठीक है। हमने क्या किया, इसको यहाँ नीचे डबल लाइन कर दिया, ये क्लोज हो गया बस। अब भाई ठीक है। अच्छा, अब हमें करना क्या है, हमें करना है प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स जो है ना, उसको एस्टिमेट करना। ये गई। अच्छा, अब देखो, एस्टिमेटेड प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स। ये हमें करना है। तो ये हम कैसे निकालेंगे, ये हम निकालेंगे 80,000 का कितने परसेंट निकालना है, हमारी एडजस्टमेंट कह रही है 2%। तो 80,000 मल्टीप्लाई बाय 2% अगर हम निकालेंगे तो कितना निकलेगा, 80,000 मल्टीप्लाई बाय 2%, ये आ गया 1600। कितना आ जाएगा, 1600। ये आ गया। अच्छा, ये 1600 आ गया हमारे पास। अच्छा, अब जो है इसमें से हम क्या करेंगे, लेस।
क्या लेस करना है? पुराना प्रोविजन, पुराना प्रोविजन जो हमें दिया हुआ है ऑलरेडी, जो पिछले सालों में कैलकुलेट होगा 1000 लेस कर देंगे, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स, ठीक है। एट द स्टार्ट ऑफ द ईयर, एट स्टार्ट, ठीक है, ये हमारे पास आ जाएगा 1000। अच्छा, फिर वाली पॉलिसी माइनस करना है तो ब्रैकेट में लिख दो, और यहां पर हमारा आंसर आ जाएगा बैड डेट्स का 600। इस दफा प्रोविजन हमारा कितना होना चाहिए, इस साल प्रोविजन कितना रिकॉर्ड होगा? प्रोविजन टू बी रिकॉर्डेड 600, ठीक, समझ आ गई बात? ये टोटल आपकी दो नंबर की कैलकुलेशन, ठीक है भाई, क्लियर हो गया बात? ये जनाब, चलो भाई आगे चलते हैं। इनकम एंड एक्सपेंडिचर, इनकम स्टेटमेंट जॉइंट स्टॉक कंपनीज। अच्छा जनाब, अब हमने क्या करना है? सबसे पहले यहाँ पे रिपोर्ट करना है रेवेन्यू, ठीक है। रेवेन्यू हमारा कितना है वो हमारा दिया हुआ पेपर में, रेवेन्यू है 5,29,500, 5,29,500 आ गया। अच्छा, अब इसमें से हमें लेस करना है, अब ये हेडिंग आएगी लेस कॉस्ट ऑफ सेल्स, ये मैंने बड़ा कर दिया ताकि याद रहेगी ये हेडिंग, ठीक है। अच्छा, अब कॉस्ट ऑफ सेल्स तो हमने निकाल ली थी, बस तुम्हें जरूरत नहीं इसकी हेडिंग की, इसी को जो है हम थोड़ा छोड़ वही दोबारा छोड़ा करना है। कॉस्ट ऑफ सेल्स हमारे पास आ जाएगा यहाँ पे, कितना निकाला था भाई हमने कॉस्ट ऑफ सेल्स, हम पिछले पेज पे जाके देख लेंगे, ये रहा 2,71,500, फिर वही पॉलिसी, इसको माइनस करना, उसको बैगेज में लिखो 2,71,500 बैगेज। अब आ जाएगा हमारा ग्रॉस प्रॉफिट यहां पर, ठीक है। ग्रॉस प्रॉफिट कितना आ जाएगा कैलकुलेट कर लेते हैं, 5,29,500 माइनस 2,71,500, 2,58,000 जो है वो हमारा ग्रॉस प्रॉफिट आ गया भाई, ठीक है भाई, 2,58,000 ये आ गया ग्रॉस प्रॉफिट। यहाँ पे डाल दी एक लाइन, नहीं नहीं यार यहाँ पर ये आ गई लाइन, ठीक है, आगे गया। अच्छा, अब हमारे पास क्या होगा, हेडिंग आ जाएगी एक्सपेंसेस की, ठीक है। यहाँ पर अब हमें हेडिंग देनी पड़ेगी भाई, ठीक है ना, एक्सपेंसेस की, क्योंकि दोबारा हमें कॉस्ट ऑफ सेल कैलकुलेट करने की जरूरत ही नहीं, हम कैलकुलेट कर चुके हैं, लेस एक्सपेंसेस, ठीक। इसको थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं ताकि याद रहेगी हमें हेडिंग। अच्छा, अब देखते हैं कि भाई हमारे पास एक्सपेंसेस कौन कौन से हैं। देखो सबसे पहले एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंस, अच्छा हर एक्सपेंस की एडजस्टमेंट देखना बहुत जरूरी है, ठीक है। एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंस, ठीक है। अच्छा, एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंस के बारे में लिखा, ठीक है, ये 4,000 है, मैंने लिख दिया 44,000। बोले सर यहाँ क्यों लिखा, कॉलम में क्यों नहीं लिखा? क्योंकि इसकी एडजस्टमेंट है तो वो देख लेते। तो इसकी जो है 1200 जो है इसके अंदर जो है वो अक्रूड है, सॉरी प्रीपेड है 1200 रेट्स फॉर एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंस में 1200 रेट्स है नेक्स्ट ईयर का, इट मींस प्रीपेड है इसके अंदर 1200, सिंपल, इसमें इतना सोचने की प्रॉब्लम नहीं, प्रीपेड एट एंड जो है वो हमेशा लेस होता है, हो गया 44,000 1200 ये आ गया यहाँ पे,
कितना आ जाएगा माइनस करके देख लो, 44,000 माइनस 1200 तो आ जाएगा 42,800, सही है, 42,000 38,000। ठीक है भाई, यहां हमने लिख दिया 38,000 और इसमें हमने 38,000 ये हो गया, इसकी एडजस्टमेंट है आउटस्टैंडिंग यानी पेबल अक्रूड, अक्रूड एट एंड ऐड होता है, चाहे रेवेन्यू को चाहे एक्सपेंस का ऐड कर लो, तो यहां पर मैंने इसको ऐड कर दिया 38,000 प्लस 800, तो ये हमारे पास बन गया 38,800 हमारे पास आ गई डिस्ट्रीब्यूशन कॉस्ट। ठीक है, अच्छा अब डिस्ट्रीब्यूशन कॉस्ट आ गई, उसके बाद हमारे पास एक्सपेंस जो है वो कौन सा है, डिस्ट्रीब्यूशन का डिबेंचर इंटरेस्ट। अच्छा एक बात ध्यान में रखना, जब इनकम स्टेटमेंट बना लेना भाई, डिबेंचर इंटरेस्ट कितना पे किया कितना नहीं पे किया उसको छोड़ो, समझ गए, आप नहीं देखना डिबेंचर में इंटरेस्ट कितना है, बस कितना बनता है इंटरेस्ट, कितना पे किया उसका इनकम स्टेटमेंट से कोई ताल्लुक नहीं, इन्होंने लिख दिया पेड, बच्चे कंफ्यूज है दफा करो, आपने देखना है कि भाई डिबेंचर इंटरेस्ट कितना बनता है, बस वो आपने लिखना है, समझ गए बात को, आपने क्या किया यहां पे लिखा डिबेंचर इंटरेस्ट। ठीक है, डिबेंचर कितने हैं आपके पास पहले ये बताओ, 20,000 के डिबेंचर है, इस पर इंटरेस्ट कितना बनता है, 7% लिखा होगा, इसी तरह से मल्टीप्लाई बाई 7% कितना बनेगा 1400, बस यहाँ रिपोर्ट कर दो 1400। ठीक है, 1400 आपने रिपोर्ट कर दिया, ठीक ये आ गया 1400, समझ गए कितना बनता है, बस इतना लिखना कितना पे किया नहीं पे किया, इनकम स्टेटमेंट की पंचायती नहीं, कितना पे करना होता है 60% 20,000 का, बस खत्म हो गया, और इधर उधर की टामक टिया मारने की जरूरत नहीं, कितना पे किया उसका कोई प्रॉब्लम नहीं। ठीक ये आ गया, अच्छा उसके बाद आ गया आपका और कोई एक्सपेंस ऊपर दिया हुआ, देखो नहीं, हाँ प्रोविजन डाउटफुल डेट्स दिया हुआ, लेकिन अब वो हमने कैलकुलेट कर लिया है, वो आएगा प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स हमारे पास आ जाएगा 600, इस दफा कैलकुलेट हुआ है 600। ठीक ठीक है, ये आ गया, अच्छा और हाँ वो भूल गए भाई, जब हम उसको कैलकुलेट कर रहे थे हमारे पास एक रियल एक्सपेंस हुआ था, एक आदमी भाग गया था इररिकवरेबल डेट्स के नाम से, या पता नहीं पागल हो गया था ये, कहीं जे इररिकवरेबल डेट था हमारे पास 500 का। ठीक, अच्छा उसके बाद ये हो गया, अब एक चीज रहेगी आखिरी, डिस्ट्रीब्यूशन हो गया, नॉन करंट एसेट डिप्रिसिएशन, बाकी सब कुछ हो गया, तो नॉन करंट एसेट के बारे में हम देखते हैं कि भाई नॉन करंट एसेट हमारे पास कितने हैं, नॉन करंट एसेट की बुक वैल्यू है 6,10,000 और इसका डिप्रिसिएशन निकालना है रिड्यूसिंग बैलेंस मेथड से 10%। अच्छा जनाब, अब रिड्यूसिंग बैलेंस मेथड से जब हम इसको निकालेंगे तो रिड्यूसिंग बैलेंस मेथड का मतलब है कॉस्ट माइनस प्रोविजन फॉर डिप्रिसिएशन, कॉस्ट हमें दी हुई 61,000 लेकिन प्रोविजन नहीं दिया हुआ। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, डिप्रिसिएशन कॉस्ट से निकाल लेंगे, 6,10,000 की कॉस्ट है मल्टीप्लाई बाई 10%, क्योंकि इसमें पुराना प्रोविजन गिवन नहीं है तो माइनस क्या करेंगे, ये आ जाएगा 61,000। ठीक है जनाब, समझ आ गया, अब इन दोनों सबको हम कर देते हैं टोटल, टोटल एक्सपेंसेस यहाँ रिपोर्ट कर देंगे। ठीक है, यहाँ टोटल ले आते हैं, ठीक है,
ये आ जाएगा यहाँ पे टोटल एक्सपेंसेस, टोटल करो भाई एक्सपेंसेस कितने बनते हैं भाई, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 1400, 1400, 1600, अब हमने क्या किया यहाँ पे इसको माइनस कर दिया, टोटल एक्सपेंसेस हमने निकाल लिया यहाँ पे 42,800 + 38,800 + 1,400 + 600 + 500 + 61,000 टोटल एक्सपेंसेस हो गए 1,45,100. अच्छा वो मेरी वाली पॉलिसी जो माइनस करना है ब्रैकेट में लिख दो, कोई टेंशन नहीं है ठीक। अच्छा उसके बाद इसको कर दो अंडरलाइन ठीक है, और ग्रॉस प्रॉफिट में से ये टोटल एक्सपेंसेस माइनस कर दो, तो यहां पर आपके पास आ जाएगा नेट प्रॉफिट ठीक है, ये आ जाएगा नेट प्रॉफिट ठीक है। 2,58,000 का यहां 2,58,000 माइनस 1,45,100 1,12,900 आपका प्रॉफिट आ गया, 1,12,900 ये आ गया आपका नेट ठीक है। यहाँ पे आके आपने एक लाइन और डाल दी ठीक, ये आपका इनकम स्टेटमेंट तैयार हो गया। जगह बहुत ज्यादा दी हुई लोगों ठीक है, 12 marks का। आगे चलते जी, ये क्या है भाई? अरे भाई देखें, आपने करना ये है, इन्होंने पहला करेक्ट करके दिया, कंप्लीट द टेबल बाय प्लेसिंग अ टिक ओके इन द करेक्ट कॉलम टू इंडिकेट द इफेक्ट ऑन द इक्विटी ऑफ जेपी लिमिटेड। इक्विटी में क्या फर्क पड़ा है? इशू एडिशनल डिबेंचर, वो भाई एडिशनल डिबेंचर जो है वो नो इफेक्ट होता है ठीक। अच्छा उसके बाद इशू ऑर्डिनरी शेयर, जाहिर है कि आपका जो है वो इक्विटी सेक्शन बढ़ जाएगा। पेमेंट ऑफ ऑर्डिनरी शेयर डिविडेंड, आपका इक्विटी सेक्शन कम होगा क्योंकि डिविडेंड की पेमेंट्स जो है ना वो रिटेन अर्निंग्स होते हैं, रिटेन अर्निंग इज पार्ट ऑफ इक्विटी। डिविडेंड पे करेंगे तो रिटेन अर्निंग आपका कम हो जाएगा, प्रॉफिट आपका डिक्रीज हो जाएगा। प्रोपोजल ऑफ ऑर्डिनरी शेयर डिविडेंड का कोई इफेक्ट नहीं होता, प्रोपोजल इज जस्ट अ प्रोपोजल, दे आर नॉट पेइंग एनीथिंग। अच्छा ट्रांसफर टू रिटेन अर्निंग टू जनरल रिजर्व, नो इफेक्ट। हाँ भाई देखो ना, रिटेन अर्निंग भी इक्विटी में आता है, जनरल रिजर्व भी इक्विटी में आता है, आता ना आता नहीं आता? जब ये दोनों आते हैं तो भाई अगर इसमें से उसमें लिख दो, उसमें से इसमें लिख दो, टोटल इक्विटीज में क्या फर्क पड़ेगा भाई? कोई फर्क पड़ेगा नहीं पड़ेगा, समझ गए? आगे चलो, ओ हो हो हो, क्वेश्चन नंबर 4, कार्लोस ओन्स अ बिजनेस सेलिंग कंप्यूटर इक्विपमेंट ओके। He provides the following information for the year 31st July 2020, sales, cost of sales, operating expense, drawing the capital, okay bhai, kya karna hai bhai? Calculate the profit for the year, profit kaise nikalenge bhai? Kaise nikalenge bhai profit? Sales minus cost of sales gives you gross profit minus operating expenses, aapke paas aa jayega, samjhe baat? Aise nikalega na, chalo ye karke dekhte hain, acha janab, kya karna hai bhai? ये आएगा सेल्स आपके पास है 2,40,000 माइनस कॉस्ट ऑफ सेल्स 1,69,000 बताइए क्या हो गया 1,69,000 ये आ गया, इज इक्वल टू आपका ग्रॉस प्रॉफिट आ जाएगा कितना आ जाएगा भाई? कैलकुलेटर उठा भाई, 2,40,000 240 माइनस 169 ये आ गया आपके पास 71,000 ग्रॉस प्रॉफिट, माइनस एक्सपेंसेस कितने आपके पास ऑपरेटिंग 55,000
तो यहाँ पे आपका आंसर आ जाएगा। कितना आता है भाई, 71,000 माइनस 55, ये आ गया 16,000 रुपये आपका प्रॉफिट। कितना, 16,000 आपका जो है आपका आ जाएगा। डॉलर चला गया डॉलर 16,000, ये आ गया आपका जो है इनकम स्टेटमेंट जो है आपका, सॉरी प्रॉफिट फॉर द ईयर आ गया आपका कितना। अबे क्या हो रहा है, और इसको जो है आपने डिलीट कर दिया, ठीक है। अच्छा उसके बाद क्या, प्रॉफिट मार्जिन, प्रॉफिट मार्जिन कैसे निकलेगा पता है ना, प्रॉफिट डिवाइडेड बाय सेल्स मल्टीप्लाई बाय 100, ठीक है। प्रॉफिट आपके पास कितना है, प्रॉफिट आपके पास कितना है, 16,000, ठीक। अच्छा उसके बाद आपने क्या किया, डिवाइड किया उसको सेल से, ठीक है, प्रॉफिट को आपने डिवाइड किया सेल से और इसको जो आपने मान लिया डिलीट, इस लाइन की आपको जरूरत नहीं, ठीक है। अच्छा डिवाइडेड बाय आपका पास सेल्स कितना है, 2,40,000, आपने क्या किया यहाँ पर जो है 2,40,000 से इसको डिवाइड कर दिया, ठीक है, और टोटल आपका जो है यहाँ पे मल्टीप्लाई बाय, नहीं सॉरी मल्टीप्लाई बाय 100,000, यह आंसर आ जाएगा। कितना आएगा कैलकुलेटर के, कैलकुलेटर की तरह आ गया, ओके 16,000 डिवाइडेड बाय 2,40,000 मल्टीप्लाई बाय 100 आया 6.66%, कितना आ गया 6.6666 आ रहा। तो मैं इसको क्या करता हूँ, राउंड ऑफ कर देता हूँ, ये जो आपके बोलोगे ना सी आई वाला, अबे क्या कहाँ जा रहा है ये भाई, कहाँ जा रहा है, 6.67%, ठीक है, डन। ग्रॉस मार्जिन, ग्रॉस प्रॉफिट आपका था 71,000, याद आ गया, क्या आ गया 71,000, ठीक। और यहां पर आ जाएगा प्रॉफिट 2,40,000 और यहां पर आ जाएगा मल्टीप्लाई बाय 100, कितना बनेगा भाई, एक चाहिए तो लाइन डाल दूं, ठीक है। अब बताओ भाई कितना बनेगा भाई, भाई कितना बनेगा भाई, तो ये बनेगा 71,000 डिवाइडेड बाय 2,40,000 मल्टीप्लाई बाय 100, 29.583, कितना बन रहा है 29.583, हमें दो डेसिमल प्लेसेस देना है 29.58%, आ गया भाई, ठीक है जनाब। अब आ जाओ रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड, रिटर्न आपका कितना 16,000, ठीक है, और कैपिटल एम्प्लॉयड आपका मेरे ख्याल पेपर में दिया हुआ था 62,000, यहां आपने लिख दिया 62,000, यहां पे आ जाएगा मल्टीप्लाई बाय 100, कितना बनेगा भाई, सॉरी यहाँ पे लिखने की भूल नहीं आ गया। अच्छा यहाँ पे आ जाएगा कितना, 16,000 डिवाइड बाय 62,000 मल्टीप्लाई बाय 100, ये बनेगा 25.806, तो डेसिमल प्लेसेस में राउंड होगा 25.81%, ठीक, ये आ गया आपका। और यहाँ पे हमने क्या किया, एक लाइन ऐसा, ठीक है यार,
कमेंट ऑन परफॉर्मेंस ऑफ कार्लोस बिजनेस ओवर द टू इयर्स। अच्छा अब ये जो है ना कमेंट, इसके लिए आपको क्या करना होगा, जो जो फॉर्मूले आपने निकाले हैं उसको कंपेयर करना होगा, उसको कंपेयर करना होगा और उसका आंसर लिखना होगा, ठीक है। और उसमें जो है आप कमेंट भी लिख सकते हैं और साथ साथ मतलब बता भी सकते हैं कि सिचुएशन क्या हुई थी। अच्छा अब हुआ ये था कि आपका जो पहला रेशियो है प्रॉफिट मार्जिन वो वर्स हो गया है, वर्स हो गया ना प्रॉफिट मार्जिन, मैं देखूंगा आपको दिखा रहा हूँ, सॉरी सॉरी देखो यहां से आ जाओ, प्रॉफिट मार्जिन वर्स, ग्रॉस मार्जिन वर्स, रिटर्न कैपिटल एम्प्लॉयड वर्स, तीनों वर्स। ठीक है अब आपने क्या करना है, नीचे इसका कमेंट कैसे लिखना है, सबसे पहले आपने क्या करना है, इसको बंद किया, इसको ले आए। अच्छा आपने यहाँ पे लिखा आपके पास पहला क्या था, प्रॉफिट मार्जिन, प्रॉफिट मार्जिन इज डिक्रीज्ड इट माइट बी ड्यू टू, क्या रीजन हो सकता है इसके, इसके क्या रीजन हो सकता है, ठीक है क्या रीजन हो सकता है, प्रॉफिट कम होने का रीजन होता है इंक्रीज इन एक्सपेंसेस, ये बात ध्यान में रखो, ठीक। अच्छा उसके बाद दूसरा आपके पास आ गया, दूसरा आपके पास आ रहा है प्रॉफिट मार्जिन के बाद क्या था भाई आपके पास, ग्रॉस मार्जिन, ठीक है ग्रॉस मार्जिन इज ऑल्सो डिक्रीज्ड इट माइट बी, might be due to gross margin गिरने की वजह क्या होता है, increase in cost price और decrease in selling price, ठीक। अच्छा उसके बाद आ गया आपका क्या बोलते हैं इसको, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड, एम्प्लॉयड लिख दिया एम्प्लॉयड। अच्छा इट इज ऑल्सो डिक्रीजिंग डिक्रीजिंग की स्पेलिंग गलत कर दी है डिक्रीजिंग It is also decreasing. अच्छा इसकी रीजन क्या है भाई, ये क्यों गिर रहा है, कैपिटल एम्प्लॉयड अगर आपका रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड डिक्रीज हो रहा है तो उसकी सबसे बड़ी वजह जो है वो होता है हमेशा inefficient यहां पर आप लिख सकते हैं the over or performance, नहीं sorry ये जो तीन रेशियो है ये profitability, the over on profitability of the company of Carlos business, Carlos business is decreased.
increasing. ठीक है, तो ओवरऑल जो है यानी किसी भी जगह पे हम इस वक्त जो है ये नहीं कह सकते कि यार कंपनी जो है वो अच्छी पोजीशन है। ठीक, आगे चलते हैं भाई। यार वैसे मुझे थियोरेटिकल क्वेश्चन बुरे लगते हैं, कैलकुलेशन में मजा आता है ये भाई, अच्छा बहुत बुरे लगते हैं यार ये सवाल। अच्छा ये सवाल क्यों डाले जाते हैं बेसिकली, मुझे ऐसा लगता है, मेरी अपनी पर्सनल ओपिनियन ये है कि ये जो आपके कैम्ब्रिज के लोग हैं ना, इनको पता है कि जो हमारे पाकिस्तानी बच्चे हैं या इंडियन बच्चे हैं, मतलब जो एशियन बच्चे हैं, इनकी इंग्लिश बहुत अच्छी नहीं होती, तो इनको पीछे रखने का तरीका कार ये है कि हमारे बच्चे बहुत अच्छा कर रहे हैं, बेहतरीन रिजल्ट प्रोड्यूस कर रहा है पाकिस्तान, इवन इंडिया, तो इवन श्रीलंका, ऐसी चीजें गुजर लो जो बच्चा जो है अच्छे नंबर है ना, इसमें क्या काम है जस्टिफिकेशन का और इसका। We are just accountants, यार बस क्या करें, भुगत है। अच्छा चलो, तो हम लोग कहाँ पहुंचे भाई, ये तो क्या टोटली ये हो गया। अच्छा चलो क्या करें भाई, देखो एक है हमारे पास जिसको हम कहते हैं इन introducing additional capital, अब हम इस पर बात करें। अच्छा इसका एडवांटेज क्या होगा, इसका एडवांटेज क्या होगा भाई, अगर हम एडिशनल कैपिटल जो है वो लगाते हैं तो उसका एडवांटेज क्या होगा, नो इंटरेस्ट सबसे पहले, ठीक है। और अपना पैसा लगाने का सबसे बड़ा मसला क्या होता है, डिसएडवांटेज, डिसएडवांटेज ये होगा भाई हाई रिस्क, अपना पैसा लगाओगे तो रिस्क बहुत होगा, हाई रिस्क, ठीक। अच्छा दूसरा क्या है भाई, दूसरा तरीका क्या है, ऑप्टेनिंग लोन, अच्छा लोन भाई, लोन भाई, लोन का एडवांटेज क्या है, अच्छा एडवांटेज इजीली अवेलेबल, और डिसएडवांटेज क्या है, ठीक है भाई ये हो सकता है। चलो भाई आगे चलते हैं। स्टेट द नेम ऑफ वन पार्टी अदर देन हिमसेल्फ इन हिज एम्प्लॉयज हु वुड बी इंटरेस्टेड इन कार्लोस फाइनेंशियल स्टेटमेंट, स्टेट वन रीजन फॉर देयर इंटरेस्ट, इंटरेस्टेड पार्टी मुझे ऐसा लगता है, मैं हो सकती हूँ, आप कुछ भी लिख सकते, कोई भी स्टेक होल्डर लिख सकते, गवर्नमेंट लिख दे भाई, इंटरेस्ट क्या है गवर्नमेंट का, अगर गवर्नमेंट आप लिख रहे हैं तो उसका इंटरेस्ट होगा टैक्स, बैंक का इंटरेस्ट क्या होगा, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट, आगे चलो। और आगे चलो, हाँ रजिया, रजिया स्पेनिश, रजिया को भी काम नहीं यार, रजिया जो है उसको काम धंधा नहीं था तो कितने एरर कर दिए इसने, ठीक है। रिक्वायर्ड क्या भाई, सस्पेंस अकाउंट बनाना है भाई। अच्छा जनाब और कुछ, एरर के नाम लिख लें, एक टेबल है और ये क्या है, फिर थ्योरी, अल्लाह हू अकबर, जस्टिफाई, ये बीएस का पेपर नहीं है, कोई समझाओ कैथरीन को भाई, ये बीएस का पेपर नहीं है, समझती नहीं है भाई, थक गए इसको समझा समझा के भाई, क्या करें यार, कुछ नहीं कर सकते। चलो
अब आते हैं ऊपर जाते हैं, चैनल बैलेंस एग्री नहीं हो रहा है, ठीक है, डेबिट है 10,450, क्रेडिट है 10,250, 200 का डिफरेंस आ रहा है भाई, ठीक है ना, 200 का डिफरेंस आ रहा है। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर वो डेट वेट सब डालनी पड़ेगी हमें, कब किए गए, 30 सितंबर 2020 आ जाएगा 2020, और यहाँ आ जाएगा सितंबर 30, ठीक है, आ गया। अच्छा, और बैलेंस आपका जो है यहाँ पर आ रहा है, बैलेंस आपका यहाँ पर आ रहा है कितना आ रहा है, 200, ठीक है, ये आ गया जनाब। अच्छा, अब उसमें क्या करना है, एरर्स देखने के, कौन कौन से एरर, पहले इसमें पहचानना पड़ेगा कि एरर्स जो है सारे नॉट इफेक्टिंग है, सारे मतलब कोई नॉट इफेक्टिंग भी हो सकता है सस्पेंस की जरूरत ही ना हो, इसलिए बी केयरफुल। तो जिस पे होगा उस पे हम टिक लगा देंगे। सो टोटल सेल्स रिटर्न जनरल हैड बीन ओवरकास्ट, नॉट इफेक्टिंग, कैश सेल्स हैड नॉट बीन रिकॉर्डेड इन द बुक्स ऑफ अकाउंट, ये पता है कौन सा एरर है, एरर ऑफ ओमिशन, नॉट इफेक्टिंग, छोड़ो। परचेज ऑर्डर 190 हैड बीन ट्रेडेड टू अकाउंट ऑफ पी हिल इंस्टेड ऑफ बी, एरर ऑफ कमीशन, नाम की मिस्टेक, छोड़ो। A check for 240 for motor repairs had been correctly entered in the cash book but had been posted to the debit of motor expenses repair as 420. One sided error है। कितना difference है motor expense का? 240 की जगह 420 debit कर दिया। Cash book में सही है। 420 minus 240 इसका मतलब 180 ज़्यादा लिख दिया है। तो हम यहाँ लिख देंगे। लिखना पड़ेगा 2020। अच्छा, सस्पेंस अकाउंट की एक ही डेट आएगी सब जगह, सितंबर 30। अच्छा जनाब, यहाँ पर आ जाएगा मोटर रिपेयर एक्सपेंस, मोटर रिपेयर एक्सपेंस कितना भाई, कितना डिफरेंस है, 180 हो गया भाई, ठीक। अच्छा जनाब, अब ये कौन सा एरर था, हाँ ये हो गया। अच्छा, रेंट रिसीव हैड बीन डेबिटेड टू रेंट पेबल अकाउंट, ये भी इफेक्टिंग है भाई। अच्छा, इसमें पता क्या हुआ, रेंट रिसीव तो डेबिट ही नहीं हुआ और रेंट पेबल जो है डेबिट हो गया, ठीक है। अच्छा, अब होना क्या चाहिए था, हम क्या करेंगे, हम ये करेंगे कि रेंट रिसीवेबल जो है 310 उसको डेबिट कर देंगे और रेंट पेबल को डेबिट कर देंगे, दो डेबिट होंगे इसके लिए, ठीक है। यानी बेसिकली हम सस्पेंस को कर रहे हैं, अब देखो मैंने कभी बच्चे कंफ्यूज रहते हैं, ओके यहाँ पर आ गया और यहां पर आ जाएगा रेंट रिसीवेबल, कितना अमाउंट था, इसका अमाउंट था 310। ठीक है, रेंट पेबल को क्रेडिट करना था तो सस्पेंस डेबिट होगा, रेंट रिसीवेबल क्रेडिट हुआ ही नहीं तो रेंट रिसीवेबल क्रेडिट करेंगे तो सस्पेंस डेबिट हो जाएगा, तो ये आ जाएगा दो जगह, तो ये दो जो दो जगह हमने कर दिया 310, ठीक। अच्छा भाई, ये हो गया, और कौन सा एरर है भाई, ये नहीं है भाई, ये एरर ऑफ प्रिंसिपल है,
A check paid 900 to Kamil, a credit supplier had been entered correctly with the cash book but had been posted, had not been posted. ये है incomplete double entry. ये आपका error affecting trial balance है. तो Kamil credit नहीं हुआ है. Kamil sorry, check paid किया तो Kamil debit होगा और bank credit होगा तो Kamil को debit. नहीं किया तो Kamil को debit करेंगे और suspense को credit कर देंगे 700. ठीक है भाई, सस्पेंस की खूबी है कि सब बैलेंस नहीं आ रहे थे. ठीक है, तो अब क्या करते हैं भाई, चेक करते हैं, बैलेंस आ गया तो मर गए. अब लिखते हैं टोटल कितने भाई, ये आ गया 3, 3, 6, 620, 700, 6, 6, कोई एरर है तो नहीं क्या भाई? ओहो वो रह गया भाई, सॉरी सॉरी, सेल्स रिटर्न वाला सबसे पहला, सेल्स रिटर्न जो है, ओह, सेल्स रिटर्न कम लिखा गया. सेल्स रिटर्न को बढ़ाने के लिए क्या करेंगे, सेल्स रिटर्न को डेबिट करेंगे, नहीं नहीं ज्यादा लिखे सॉरी, कम करने के लिए क्या करेंगे, सेल्स रिटर्न, सॉरी मैं लिख रहा हूँ. अच्छा अगर आपसे भी ऐसी गलती हो जाए तो कोई ऐसी टेंशन वाली बात नहीं है, इसको जो है आप नीचे कर सकते हो, कोई समस्या नहीं, इसमें आपके मार्क्स नहीं कटेंगे, टेंशन नहीं. ठीक है सॉरी, अगर आपके साथ भी एग्जाम में हो जाए तो ऐसे घबराने की जरूरत नहीं, यहाँ पे आ जाएगा भाई. कामिल, अच्छा यार कुछ गलती कर दी, एक मिनट, और यहाँ पे आप जो है डाल सकते हैं सेल्स रिटर्न्स. इसका अमाउंट होते हैं, अच्छा अब जो है इसका आपने क्या किया, यहाँ से उठाया इसको, अब से आ जाएगा इंशाल्लाह. ठीक है ना, और इसको जो थोड़ा ऐसा थोड़ा आगे ले जाए, अब इसमें हम देखते हैं टोटल में बैलेंस सीडी बीडी नहीं आना चाहिए. इसका टोटल हम करते हैं कितना आ जाएगा, ये है भाई कैलकुलेटर उठाओ, 180 + 310 + 310 + 300 1100. ये तो नहीं आ रहा भाई, ओ कामिल का अमाउंट गलत है, 900. ठीक है, इसको हमने कर दिया 900, ये आ गया 1000. बैलेंस ठीक है, बैलेंस से तो बात खत्म हो गई, बस अब हमारे टेंशन नहीं, ये होना चाहिए. आगे चलें, एरर नंबर 2 और 4 का नाम लिखना अल्लाह भाई, अभी जाते हैं. एरर नंबर 2 कौन सा है भाई, एरर फॉर्मेशन, 4 कौन सा है, फोर ट्वेंटी कास्टिंग एरर, कास्टिंग एरर ही है ना भाई, नहीं नहीं वो है यार ट्रांसपोजिशन एरर, सही बात, क्या हो गया भाई, कास्टिंग एरर है यार. ठीक है, एरर ऑफ ओमिशन यहाँ पे आ जाएगा, एरर ऑफ ओमिशन
सॉरी कास्टिंग तो वो है ज़ाहिर ओवर कास्ट हो गया, लेकिन एक्चुअली वो जो हुआ है ट्रांसपोजिशन, ट्रांसपोजिशन ऑन वन साइड, ये लिखना ज़रूरी भाई, ठीक है। दो नंबर इसके हो गया, अच्छा जना अब आ जाओ भाई, अब आ जाओ भाई, नेक्स्ट। नेक्स्ट में क्या है भाई कि अगर हम ये जो एरर है, कौन से जो भी एरर है, पहला दूसरा तीसरा चीजें, इसका असर क्या होगा, समझ आ रही बात, ये जो एरर है इसका असर क्या होगा। देखो पहला एरर क्या था, अब मैं दोबारा इसके ऊपर नहीं जा रहा, मैं यहां से अपना सवाल खोल लेता हूँ। अच्छा देखो पहला एरर जो था, आप अपने बुक्स को मतलब पास्ट पेपर्स में देख सकते हो, पहला एरर था, देखिए सेल्स रिटर्न जो है अगर वो कम करेंगे तो आपका रेवेन्यू बढ़ जाएगा, प्रॉफिट इंक्रीज हो जाएगा भाई, ठीक। दूसरा एरर क्या था, कैश सेल्स, भाई सेल्स बढ़ाएंगे प्रॉफिट बढ़ जाएगा भाई, ठीक है भाई। तीसरा क्या था, तीसरे का नोट इफेक्ट, अभी अच्छा हो गया। उसके बाद चौथे क्या था, एक्सपेंस कम करेंगे प्रॉफिट बढ़ जाएगा भाई, एक्सपेंस कम कर रहे ना, अच्छा। उसके बाद जो है आपका कौन सा है, रेंट रिसीव, अच्छा रेंट रिसीव बढ़ने से क्या होगा, रेंट आपका जो है बेसिकली रेंट जो है आपकी प्रॉफिट है, तो इसको भी इंक्रीज कर देंगे, अच्छा। उसके बाद नंबर सिक्स आपका ये प्रॉफिट को कम कर देगा भाई, क्योंकि आपके ड्राइंग में से निकल के एक्सपेंस एक बढ़ जाएगा। और नंबर सेवन क्या है, इसका कोई ताल्लुक ही नहीं भाई, ये हो गया सात नंबर आपके फ्री में, चलो। ओ हो भाई क्या बता रहा है भाई, आपने जो है वो क्या करना है, अल्लाह कैश सेल्स के बारे में बताना है, टू एडवांटेज टू डिसएडवांटेज, अल्लाह अकबर। अच्छा अब हम क्या करते हैं, अब आते हैं यहाँ पे एडवांटेजेस, एडवांटेजेस, अरे क्या रिकॉर्ड हो गया भाई, हाँ एडवांटेजेस, ठीक है। अच्छा पहला एडवांटेज आपके पास आ गया, पॉइंट नंबर वन कैश सेल का, सबसे पहला एडवांटेज क्या था, सबसे पहला लेस बुक कीपिंग, ठीक है आपको उधार नहीं रखना पड़ेगा, अच्छा। दूसरा एडवांटेज क्या होगा आपका, अच्छा बहुत सारे आप जो दिल चाहे लिख लें, बुक कीपिंग कम हो जाएगी। मुझे ऐसा लगता है कि ये भी हो सकता है कि आपके पास जो है नो बैड डेट्स, ठीक है आपके बैड डेट्स जो है, अब बैड डेट्स इसमें निकल निकली है, नो बैड डेट्स, अच्छा। डिसएडवांटेजेस क्या होंगे, नंबर वन रजिया में लूज कस्टमर्स, नहीं देखिए बहुत सारे कस्टमर्स जो है वो कट जाएंगे, और दूसरा कुछ कस्टमर कट जाएंगे, और कुछ क्या होगा डिसएडवांटेज, कस्टमर रिलेशनशिप, ठीक। आप क्या रिकमेंड करते हैं, मैं रिकमेंड करूंगा कि आज के दौर में जो है क्रेडिट सेल्स देनी चाहिए, मैं नहीं रिकमेंड कर रहा आपका अपनी रिकमेंडेशन, ओके आगे चलते नेक्स्ट पेज।
खत्म हो गया मैडम। ठीक है, तो मैंने आपके साथ आपके लिए ये पेपर सॉल्व करने की कोशिश की थी, और देखिएगा आपको ये पेपर पसंद आता है, समझ आ रहा है, कुछ प्रॉब्लम्स हैं, कुछ चीज़ें हैं तो ज़रूर मुझे बताइएगा, कुछ खामियां हो ज़रूर मुझे बताइएगा, मैं आपके जो है फीडबैक का वेट करूँगा। ठीक है, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। सर जफर इज़ ऑलवेज देयर टू हेल्प यू, नो प्रॉब्लम। आई लव ऑल माई स्टूडेंट्स, अल्लाह आप लोग हमेशा कामयाब करें। आमिन सुमामिन, टेक केयर, अल्लाह हाफिज। ठीक है, तो थैंक यू।